है आपका हमारे YouTube चैनल ईगल आई स्टडी में। तो दोस्तों जिनकी भी परीक्षा जो टाइपिंग परीक्षा हाई कोर्ट LDC वालों की जो अभी चल रही है, टाइपिंग चल रही है, 26 27 28 तारीख को थी। तो दोस्तों उसकी पहली शिफ्ट का 26 तारीख का जो पेपर है वो मैं आपके लिए यहाँ पे सॉल्व करवाऊँगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए। तो दोस्तों सबसे पहले दिशा निर्देश को पढ़ना बहुत ज़रूरी है कि किस में क्या लिखा हुआ है। इनमें सभी बच्चे गलती करते हैं कि परीक्षा देते समय जल्दबाजी कर देते हैं और कई बच्चे कहते हैं कि उनका रिजल्ट रोक लिया गया है कुछ दिशा निर्देश की वजह से। दोस्तों पूरी तरीके से ध्यान से पढ़ना दोस्तों, क्या लिखा हुआ है। एक्चुअल पेपर है दोस्तों, वही पेपर है जो बच्चे दे के आए हैं। अभी जो फर्स्ट शिफ्ट की थी 26 तारीख वालों की, वो पेपर मैं आपको यहाँ पे ले प्रस्तुत हूँ आपके सामने लेके। तो दोस्तों सबसे पहले इसमें कंप्यूटर परीक्षा अभ्यर्थियों के लिए दिशा निर्देश गति अधिकतम अंक 50, गति परीक्षा के लिए अधिकतम अंक 50 एवं समय 10 मिनट होगा। दोस्तों पहला निर्देश है दोस्तों, सर्वप्रथम गति परीक्षा जो आपकी टाइपिंग टेस्ट है वो होगा। तत्पश्चात दक्षता परीक्षा होगी, इफिशियंसी टेस्ट होगा दोस्तों। उसके बाद में इसमें 5 मिनट के बीच में गैप मिलेगा। परीक्षा गति परीक्षा एवं दक्षता परीक्षा के बीच में 5 मिनट का आपको रेस्ट दिया जाएगा। गति परीक्षा में टंकित किए जाने वाले पैराग्राफ कंप्यूटर की स्क्रीन पर पहले से ही उपलब्ध होगा। वो देख के आपको एक पैराग्राफ आएगा दोस्तों आधे स्क्रीन पे। यहाँ पे ये आपकी कंप्यूटर की स्क्रीन होगी, यहाँ पे पैराग्राफ आएगा, यहाँ पे आपको पैराग्राफ दिखेगा और यहाँ पे आपको टाइपिंग करने के लिए दिया जाएगा। और आपकी टाइपिंग है तो दोस्तों इतना तो आपको पता ही होना चाहिए कि ऐसे ऐसे मतलब देख के टाइपिंग करनी है। गति परीक्षा के ख़त्म होने के 5 मिनट ये लाइन लिखी हुई है दोस्तों, 5 मिनट बाद दक्षता परीक्षा शुरू की जाएगी। अब इसमें आगे दिया हुआ है दक्षता परीक्षा अधिकतम 50 अंक, समय 10 मिनट का होगा। प्रश्न पत्र का ध्यानपूर्वक अवलोकन करने के पश्चात सभी 5 प्रश्नों को हल करें। बहुत अच्छे से पढ़ना है दोस्तों, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, पेपर हार्ड नहीं आएगा। ये टाइपिंग एफिशिएंसी, टाइपिंग में थोड़ी हो सकता है जिनकी स्पीड नहीं आ रही है, लेकिन एफिशिएंसी में किसी का भी नंबर नहीं कटने वाला है। चाहे आपने टाइपिंग सीखी है या नहीं सीखी, कोई लेना देना नहीं है दोस्तों। एफिशिएंसी में आपका नंबर नहीं कटेगा। आपको बस थोड़ा सा ध्यान रखना है कि परीक्षा के टाइम पे जो 10 मिनट आपको मिले उनमें पूरा फोकस लगा देना है दोस्तों। तो आपको आसानी से पेपर सॉल्व हो जाएगा। कोई परीक्षा का 10 मिनट से आप दोस्तों पहले ही पेपर को सॉल्व कर दोगे। आपको लगता है 10 मिनट का टाइम, आप इस पेपर को 7 से 8 मिनट में अलग हो जाओगे दोस्तों ये करके। ये अब भरोसा रखें, इतना हार्ड एंड टफ पेपर नहीं आता है। तो आगे जो दिशा निर्देश दिए हैं वो और पढ़ लेते हैं। प्रश्न पत्र का ध्यानपूर्वक अवलोकन करने के पश्चात सभी 5 प्रश्नों को हल करें। दूसरा है प्रश्न संख्या 1 से 4 दिए गए पैराग्राफ से हैं। प्रश्न जिनके उत्तर दिए जाने हैं से संबंधित आवश्यक सामग्री जैसे पैराग्राफ, टेबल, टेक्स्ट, ETC कंप्यूटर स्क्रीन पर पहले से ही बाय डिफ़ॉल्ट उपलब्ध होंगे, जिस पर ही इस प्रश्नों को हल करना है दोस्तों। प्रश्नों में विशेषतः पूछे गए फॉर्मेटिंग व एडिटिंग के अतिरिक्त अन्य कोई फॉर्मेटिंग व एडिटिंग नहीं करें, अन्यथा किए गए कार्य के लिए कोई अंक प्रदान नहीं किया जाएगा दोस्तों। ये विशेष ध्यान रखना है दोस्तों। और भी कोई फॉर्मेटिंग नहीं करनी है, सिवाय प्रश्न में जो दे रखा है वो ही एडिट करना है। अपने आगे से अपने खुद से ही डेढ़ होशियार नहीं बनना कि ये हम कर देते हैं। अगला दिया है, अब ये बहुत इम्पोर्टेंट है दोस्तों, ये वाला है ना, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। दिशा निर्देश दक्षता परीक्षा के दौरान कंप्यूटर की सभी कीज सिवाय कट पेस्ट और राइट माउस के अलावा कार्य करेंगी। तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखना, कट पेस्ट काम नहीं, कट पेस्ट और राइट माउस क्लिक ये कार्य नहीं करेगी, इसके अलावा सभी कीज कार्य करेंगी। तो दोस्तों जब आपका परीक्षा समाप्त होने के पश्चात प्रत्येक अभ्यर्थी प्रश्न पत्र के नीचे वर्णित प्रमाण पत्र पर हस्ताक्षर करना है। ये आपको प्रमाण पत्र दिया जाएगा, उस पर आपको हस्ताक्षर करना है और उसको वापस परीक्षा जो ले रहा है उसको दे दिया जाएगा, वीक्षक को वापस लौटा दिया जाएगा। तो दोस्तों ये तो थे निर्देश। तो चलिए अब देखते हैं कि टेस्ट में क्या पूछा गया है।
तो प्रश्न संख्या 1, प्रत्येक प्रश्न के 5 प्रश्न और पांचों प्रश्नों में क्रमशः 3 क्वेश्चन दिए हुए हैं। तो पहले क्वेश्चन का पहला क्वेश्चन ए भाग, पृष्ठ को साइज से संबंधित है दोस्तों। इसमें क्या करना है, पेज की साइज लीगल करनी है, पेज की साइज, पेज लेआउट का क्वेश्चन है दोस्तों। ये पेज लेआउट में से आया है। द्वितीय पैराग्राफ के अंग्रेजी शब्दों को कैपिटलाइज ईच वर्ड करना है दोस्तों। ये चेंज केस से संबंधित है दोस्तों, चेंज केस से संबंधित है। हेडर का आया दोस्तों, हेडर से तीसरा प्रश्न है, पहले प्रश्न का तीसरा प्रश्न है। हेडर डालकर उसमें पेज नंबर सेट करना है दोस्तों। ये हेडर से जब आप पेज के ऊपर डबल क्लिक करेंगे, लेफ्ट क्लिक, तो हेडर खुल जाएगा, उसमें बस आपको पेज नंबर सेट करना है हेडर की फॉर्मेटिंग में जा करके। प्रश्न संख्या दूसरे का पहला प्रश्न, ये दोस्तों ये इन्होंने ना इस प्रश्न में कुछ ऐसे घुमा के पूछा है। डायरेक्ट जो पूछा है वो घुमा दिया है, लैंग्वेज को घुमा दिया है, बस और कुछ नहीं है। बहुत सरल क्वेश्चन है, ज़्यादा बड़ा दिखने में ऐसा नहीं है कि कोई प्रश्न ज़्यादा बड़ा है आप उससे घबरा जाओ, पूरा पढ़ना है आपको। तो दोस्तों इसमें लिखा हुआ है, पहला क्वेश्चन है, प्रथम, द्वितीय और तृतीय पैराग्राफ को दोस्तों क्रम से शब्द लिखा हुआ है। इससे दोस्तों बहुत सारा क्वेश्चन बदल जाते हैं। तो दोस्तों क्रम से लिखा हुआ है तो इसका मतलब कि जो पहला पैराग्राफ है उसको लेफ्ट अलाइनमेंट देना है दोस्तों, द्वितीय पैराग्राफ है उसको जस्टिफाई अलाइन देना है दोस्तों, और तृतीय पैराग्राफ को राइट अलाइन करना है। आगे भी इसमें करें, तथा चतुर्थ पैराग्राफ को डबल स्ट्राइक थ्रू इफेक्ट दें दोस्तों। चतुर्थ पैराग्राफ को डबल स्ट्राइक थ्रू इफेक्ट देना है। यह आपका पेज नंबर प्रश्न का 2 और दूसरे का पहला क्वेश्चन। अब चलिए दोस्तों दूसरे प्रश्न का दूसरा क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया हुआ है। द्वितीय पैराग्राफ के टेक्स्ट पर स्पेशल फर्स्ट लाइन इंडेंट को 2.25 इंच सेट करें दोस्तों। आसान क्वेश्चन है, हो जाएंगे, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। अब दूसरे प्रश्न का तीसरा है, द्वितीय पैराग्राफ की लाइन स्पेसिंग 1.75 डालें दोस्तों। ये थे दूसरा क्वेश्चन के तीनों क्वेश्चन पढ़ चुके हैं दोस्तों। अब चलते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरे क्वेश्चन का पहला क्वेश्चन है, डॉक्यूमेंट में वाटरमार्क। ये दोस्तों वाटरमार्क वाले थोड़े आप प्रैक्टिस करके जाएं, क्यों क्या होता है ना, कभी कभी कई पीसीओ में ये फॉर्मेटिंग अलग होती है, जो एक्चुअल में इसकी सेटिंग होती है इनमें थोड़ा, क्यों एमएस वर्ड में अब ये कौन सा एमएस वर्ड आएगा, 7 है 10 है, ये ऐसे थोड़ा ऑप्शन इधर उधर हो जाते हैं दोस्तों। तो आप वही है ना, एक मीम में थोड़ा जल्दबाजी में इधर उधर निकल जाता हूँ। हाँ, तो वही आप ऐसे नहीं करना है दोस्तों, ऐसी गलती नहीं करनी है, आपको प्रैक्टिस करके जानी है घर पे वाटरमार्क की। ये कुछ स्पेशल क्वेश्चन होते हैं दोस्तों, जो यहाँ पे गलती होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। अब ये आपको ये प्रश्न, इसमें कोई क्या गलत करेगा, ये साइज करनी है, वो लीगल करनी है, अब इसमें कोई क्या गलत करेगा, उसमें पढ़ के और बस ध्यान से टिक करना है। लेकिन वाटरमार्क वाले क्वेश्चनों में थोड़ी समस्या हो सकती है कि आप भारत टाइप कर रहे हो जल्दबाजी में, BHRAT हो जाए, एक टाइप नहीं कर पाओ आप, तो ऐसे जल्दबाजी नहीं करनी है दोस्तों। आराम से क्वेश्चन पढ़ना है और धीरे से प्यार से सॉल्व करना है दोस्तों पेपर को। डॉक्यूमेंट में वाटरमार्क में भारत टाइप करें और उसे टेक्स्ट कलर डार्क रेड या पर्पल दें। इसमें दोस्तों कलर भी दे रखा है, उसको जो टेक्स्ट है उसको डार्क रेड या पर्पल कलर देना है, और उसका फॉन्ट साइज 54 pt सेट करना है दोस्तों टेक्स्ट। दोस्तों तीसरे प्रश्न का दूसरा क्वेश्चन है, द्वितीय पैराग्राफ के अंग्रेजी शब्दों को इटैलिक करना है दोस्तों। आसान सा क्वेश्चन है दोस्तों। अब तीसरे क्वेश्चन का तीसरा क्वेश्चन, द्वितीय पैराग्राफ के टेक्स्ट को डबल स्ट्राइक थ्रू करना है दोस्तों। क्या करना है, डबल स्ट्राइक थ्रू इफेक्ट देना है दोस्तों। आसान क्वेश्चन है, ज़्यादा जल्दबाजी में बार बार कह रहा हूँ दोस्तों, बस फोकस करना है कि क्वेश्चन में लिखा क्या हुआ है, आप बहुत जल्दी पेपर को कर दोगे, बस भरोसा रखें। अब प्रश्न संख्या 4 का पहला क्वेश्चन,
चतुर्थ पैराग्राफ को हाईलाइट करना है दोस्तों, सरल सरल से क्वेश्चन है। चौथे प्रश्न का दूसरा क्वेश्चन, पांचवें पैराग्राफ में बॉर्डर दे हुए हैं दोस्तों, पांचवें पैराग्राफ में बॉर्डर सेट करना है। अब इसमें नहीं तो लेफ्ट राइट, इसमें टोटल ऐसे बॉर्डर दोस्तों चारों तरफ बॉर्डर देना होगा। चौथे क्वेश्चन का तीसरा क्वेश्चन, सभी पैराग्राफ में जहाँ भी जीवन शब्द है प्रयुक्त हुआ है उसे बोल्ड करना है दोस्तों। ये थोड़े आप फाइंड एंड रिप्लेस वाले जितना जिनका होने वाला है एग्ज़ाम, थोड़ी प्रैक्टिस और कर लें दोस्तों, काम ही आएगा। प्रैक्टिस आपको वो सिखाती है जो कुछ और चीज़ नहीं सिखा सकती है। जब मैं आपको बताऊं, आप प्रैक्टिस करो जितना ज़्यादा हो जाए, मतलब जितना ज़्यादा हो जाए उतना आप प्रैक्टिस करना। फाइंड एंड रिप्लेस की कम से कम 20 क्वेश्चन की तो प्रैक्टिस आप करो, जितना भी आपके पास टाइम है, कम से कम दोस्तों, ये तो कम से कम है और आप अपना एफर्ट लगा सकते हो। अब दोस्तों पांचवा प्रश्न ये टेबल से संबंधित है दोस्तों। पांचवा प्रश्न जो है ये टेबल से संबंधित है। टेबल में फॉर्मेटिंग करनी है, टेबल की फॉर्मेटिंग बनानी है। तो उसमें पहला क्वेश्चन है, टेबल के दूसरे स्तंभ के टेक्स्ट को बोल्ड करें तथा उसे राइट अलाइन करें दोस्तों। ये क्वेश्चन है पांचवे का पहला क्वेश्चन दोस्तों। ये अब दोस्तों पांचवे का दूसरा क्वेश्चन, टेबल के तीसरे स्तंभ के टेक्स्ट को स्ट्राइक थ्रू इफेक्ट देना है दोस्तों, स्ट्राइक थ्रू इफेक्ट देना है और उसको डार्क पीला हाईलाइट करना है दोस्तों, डार्क पीला हाईलाइट करना है। और पांचवें प्रश्न का अंतिम और इस प्रश्न पत्र का भी अंतिम क्वेश्चन, टेबल के दूसरे स्तंभ के टेक्स्ट को डार्क पीला करना है, बस ये करना है दोस्तों। कितना आसान पेपर है, आप मुझे भरोसा है आपको एक एक क्वेश्चन बहुत सही से समझ में आया होगा। आप इसे पेपर को एक दो बार पढ़ लोगे, वीडियो देख लोगे तो आपके सारे अगर डाउट होते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं जो भी डाउट है, और मैं आपको ये सॉल्व भी करवा दूंगा। अगली वीडियो में सॉल्व करवाऊंगा दोस्तों। अभी तो ये है कि आप जो प्रैक्टिस कर रहे हो वो प्रैक्टिस कर लें, इसकी थोड़ी सी वीडियो देख करके, ये आपको पता चले कि पेपर कैसा आया है। और ये था आज का पेपर दोस्तों, 26 तारीख फर्स्ट शिफ्ट एफिशिएंसी टेस्ट। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और दोस्तों जिनका भी आगे पेपर है अपने दोस्तों को उनको भी ये वीडियो शेयर कर दें ताकि उनके लिए भी एक अच्छी वीडियो प्राप्त हो, देख सकें, वो भी एक वीडियो देख सकें। दोस्तों मेरी क्या हिंदी निकल आती है कहीं ना कहीं से, मैं कोशिश करता हूँ कि वो थोड़ा रहे, कि मेरी आदत है शुद्ध हिंदी में बात करने की, और वो थोड़ा जब होता है ना वीडियो बनाने के चक्कर में तो ये निकल ही आती है। वो अब ऐसा चलो कोशिश करेंगे इसे हटाने की। तो दोस्तों ये था पेपर, आप देख लेना। और तो क्या, चलो आप बस अपने आप पे भरोसा रखो, अपनी मेहनत पे भरोसा रखो दोस्तों। आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा दोस्तों। 50 में से आपका वो खुश होकर 51 नंबर दे सकता है, लेकिन वो इसको 49 नहीं करेगा, ये मेरा गारंटी है दोस्तों। ये वीडियो देखने के बाद में 1 नंबर नहीं कटेगा आपका। आप प्रैक्टिस करके जाना, वीडियो को एक दो बार देख लेना और शेयर करना दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना दोस्तों अगर पसंद आई हो तो चलिए ये था वीडियो का लास्ट, ख़त्म करते हैं वीडियो।